हे व्हाट्सअप गाइस, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अमित बराने के ऑल साउंड इफेक्ट, इसमें 70 से ज़्यादा आपको साउंड इफेक्ट मिलेंगे जो कि आप अगर आपका कॉमेडी चैनल है तो इसमें यूज़ करोगे तो आपकी वीडियो भी कुछ अमित बराने के जैसी लगने लग जाएंगी। और ये साउंड इफेक्ट इतने अच्छे हैं कि इस पर आपको कभी कॉपीराइट नहीं आने वाला है। आप इसे किसी भी प्लेटफॉर्म पर यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपको जानना है कि इन्हें कैसे डाउनलोड करना है तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखते रहना होगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, और चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो। तो चलिए आप उन वीडियो को शुरू करने के लिए हमें जाना पड़ेगा मोबाइल स्क्रीन पर। तो मोबाइल स्क्रीन पर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से हम इसे डाउनलोड करेंगे। कि मैं आ गया हूँ मोबाइल स्क्रीन पर। आप जिस वीडियो को देख रहे हैं उसके टाइटल को क्लिक करना है और डिस्क्रिप्शन में आपको ऑल साउंड इफेक्ट लिंक नीले कलर की दिख जाएंगे। उस पर क्लिक करते ही आप क्रोम पर पहुंच जाओगे और क्रोम पर ये थोड़ी सी लोडिंग लेंगे और आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो इस तरह का इंटरफेस को आपको पूरा लोड होने देना है। फिर यहाँ पे आपको आई एम नॉट अ रोबोट पर क्लिक करना है, उस बॉक्स के ऊपर, और उस पर क्लिक करने के बाद ये लोड करने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शंस आएंगे। तो जैसे कि मेरे सामने ये ऑप्शंस आ गए, तो यहाँ पर कार्स लिखा है तो मुझे इधर जितने भी कार्स आएंगी उस पर क्लिक करना है। तो जैसे कि मैं कार्स पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर आपके ट्रैफिक सिग्नल, बस वगैरह कुछ भी आ सकता है। तो आपको जो आएगा उस पर क्लिक करने के बाद इन सारे पर क्लिक कर देना है जितने भी आ रहे हैं। और सारे पर क्लिक हो जाने के बाद आपको नीचे एक वेरीफाई का ऑप्शन दिख जाएगा। जैसे कि मैं आपको हैंड से बता देता हूँ कि इधर वेरीफाई का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर देना है। और इस वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई पर ग्रीन टिक आने के बाद ही आप कंटिन्यू पर क्लिक कर सकते हो। और यहाँ पर आपको 10 सेकेंड वेट करना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे काउंटडाउन चालू है, तो ये आपको 10 सेकेंड वेट कराएंगा। तो चलिए हम वेट कर लेते हैं। और 10 सेकंड पूरे होने के बाद आपको यहाँ पर नीचे एक गेट लिंक का ऑप्शन आ जाएगा। उस पर क्लिक करते ही आपको ये 3 ऑप्शन पूछेगा। तो आप किसी भी जगह से इस वीडियो इन्हें डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंडेड करूँगा क्रोम से ही करना। क्रोम पर जाने के बाद आपको इस तरह के 3 आ जाएंगे, तो इनमें से एक एक को करके डाउनलोड करना है। तो मैं एक को बता देता हूँ कैसे करना है। तो आप जैसे किसी एक पर क्लिक करोगे, तो जैसे 3 में से एक पर क्लिक करना है, तो अभी तो लाइक कर दीजिए यार, बहुत अच्छा वीडियो बन रहा है तो लाइक तो ज़रूर कर दीजिए। तो यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इस डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपका डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो फिर लाइक करना तो बनता है, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। और जो भी आपको अच्छा लगा इस वीडियो में वो कमेंट में आप बता सकते हो। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।